नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको इस मिनी ट्रैक्टर के मॉडल के बारे में बताऊंगा। यह मॉडल श्री सुखवीर सिंह गुरी मिस्त्री धारसूल जी द्वारा तैयार किया गया है। यह मॉडल काफ़ी सुंदर और बढ़िया तरीके से उन्होंने बनाया है। यह मॉडल बनाने के लिए उनको 3 से 4 दिन लगे और इस मॉडल में उन्होंने हर प्रकार से हर वस्तु और बढ़िया तरीके से बनाई है, जैसा कि ट्रैक्टर के अंदर आपको दिखाई देती है उसी प्रकार इस मॉडल के अंदर भी उन्होंने वो सभी चीज़ें लगाई हैं। जैसा कि इस मॉडल के अंदर उन्होंने लाइटें, बम्पर और एयर कैलेंडर, सलेंसर, इसके अलावा उन्होंने हुड वाली छतरी और एम्प का भी बहुत अच्छे तरीके से इसको लगाया है, ताकि इस ट्रैक्टर के अंदर आपको किसी भी प्रकार की कोई भी कमी ना दिखाई दे। जैसा कि आप देख रहे हैं तो इन्होंने बैटरी भी लगाई है लाइटें जगाने के लिए इसमें। तो ये इन्होंने देखो आगे तो लाइटें लगाई हैं, उसके साथ इन्होंने पीछे बैक साइड में भी लाइटों का अच्छी तरह से प्रयोग किया है। तो इस मॉडल को उन्होंने काफ़ी सुंदर तरीके से बनाया है। तो उन्होंने इस मॉडल को यदि आप बनाना चाहते हैं तो आप सुखवीर सिंह जी से संपर्क कर सकते हैं। जैसा कि स्क्रीन के अंदर उनका नंबर भी दिया जा चुका है, तो इस मॉडल को आप तैयार करवा सकते हैं। इसके अलावा यदि आप किसी अन्य प्रकार के ट्रैक्टर का मॉडल या कार, जीप या जेसीबी आदि का मॉडल यदि उनसे तैयार करवाना चाहते हैं तो आप उनसे संपर्क करके तैयार करवा सकते हैं। इस ट्रैक्टर में कुछ मुख्य खासियतें भी हैं, जैसे कि इसमें लगाया हुआ एम्प को यदि आप अपने मोबाइल से कनेक्ट करना चाहते हैं तो आप इसको कनेक्ट करने के बाद किसी भी प्रकार के गाने को आप चला सकते हैं। और जो इसकी कटाई है लेफ़्ट या राइट, आप इसको इस स्टीयरिंग के द्वारा आप इसको कटाई कर सकते हैं। और इसकी बैक साइड में लगाई हुई हुक में आप छोटी ट्राली को भी डाल सकते हैं। इस मॉडल की यह कुछ मुख्य बातें थी जो मैंने आपको बताई। अन्य प्रकार के मॉडल देखने के लिए चैनल को लाइक व सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।